आपके द्वारा बताए गए सभी कफ सिर्फ एस्कॉरल एलएस, रेस्पिक्यो एलएस, अम्ब्रोडल एलएस, कोफस्टैंड एलएस और मकबरी एक्सटी एक्सपेक्टोरेंट सिर्फ हैं, जो बलगम म्यूकस को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करते हैं, जिससे खांसी में आराम मिलता है। इन सिर्फ में आमतौर पर ये मुख्य घटक होते हैं। अम्ब्रोक्सोल म्यूकस को पतला करने के लिए एक म्यूकोलिटिक। लेवोसाल्ब्यूटामोल फेफड़ों की नलियों को खोलने के लिए ब्रोंकोडिलेटर। वाइफनेसन बलगम को बाहर निकालने के लिए एक्सपेक्टरेंट। यह आपकी समस्या पर निर्भर करता। सूखी खांसी है तो ये सिर्फ उपयुक्त नहीं, उसके लिए ड्राई कफ सिर्फ डेक्स्ट्रोमेथोफेन सिरप बेहतर होगा। बलगम वाली खांसी के लिए इनमें से कोई भी सिर्फ काम करेगा। अगर लक्षण ज़्यादा गंभीर हैं तो डॉक्टर